إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین وہ کام جن سے بچنا ضروری ہے اس سے پہلے دو خطبات میں پانچ کاموں کا پانچ اعمال کا تذکرہ کیا گیا ہے یہ سلسلہ ابھی جاری رہے گا وہ کام جن سے ہم کو بچنا ہے ضروری ہے جو ہمارے اعمال کو برباد کر دیتے ہیں اور جس سے دنیا اور آخرت ہماری تباہ ہو سکتی ہے وہ پانچ اعمال کا تذکرہ اس سے پہلے کیا جا چکا ہے چھٹا عمل ہے بدگمانی بدگمانی بڑی تیزی کے ساتھ لوگوں کے درمیان پھیل رہی ہے بدگمانی کیا ہے کسی کے بارے میں ہمیں اپنے خیال سے کچھ سوچ لینا کوئی آدمی ترقی کر رہا ہے تو غلط سوچ رکھنا وہ کیوں کر رہا ہے کچھ کیا ہوگا اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ ہے اسی کو بدگمانی کہتے ہیں تو یہ بدگمانیاں بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہیں اور شاید کوئی محفوظ ہو جو بدگمانی نہ کرتا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بدگمانیوں سے محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات آیت نمبر 12 میں فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم اے ایمان والو زیادہ گمان کرنے سے بچو اس لیے کہ بعض گمان گناہ ہے بعض گمان گناہ ہے یعنی اچھا گمان رکھو گے تو کوئی گناہ نہیں ہے برا گمان رکھو گے تو گناہ ملے گا اب کون ہے جو اچھا گمان رکھتا ہے اچھا گمان بہت کم رکھتے ہیں لوگ زیادہ تر بدگمانی کرتے ہیں کسی کی ترقی کو دیکھ کر کے
किसी के मोहब्बत को देख करके, किसी के माल व दौलत को देख करके आम तौर पर लोग बदगुमान हो जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बदगुमानी से मना फरमाया है। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं, कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इय्याकुम वज़्ज़न फ़इन्नज़्ज़न अकज़बुल हदीस। लोगों, अपने आप को बदगुमानी से बचाओ, इसलिए कि बदगुमानी सबसे बड़ा झूठ है। बदगुमानी की बुनियाद झूठ पर है। आदमी एक दूसरे के ताल्लुक से बदगुमान हो जाता है, बुरे ख्यालात सोच लेता है। ये बदगुमानी ने रिश्तों को तोड़ दिया, ये बदगुमानी ने मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई कर दी, ये बदगुमानी ने बिजनेस पार्टनर से अलग कर दिया, ये बदगुमानी ने कितने ख़ानदान तोड़ दिए, ये बदगुमानी ने कितने लोगों को बदनाम कर दिया। इसीलिए अल्लाह और उसके रसूल ने बदगुमानी करने से मना किया। आज बहुत सारे लोग बदगुमानी करते हैं। सबसे ज़्यादा बदगुमानी मियाँ बीवी के दरमियान होती है। शौहर किसी से बात किया, बीवी बदगुमान हो गई, बीवी ने किसी से बात किया, शौहर बदगुमान हो गया। हमें चाहिए कि अगर हमें किसी के ताल्लुक से अगर कुछ मालूम हुआ तो उसकी तहकीक कर लें, लेकिन आदमी तहकीक नहीं करता है, बस एक ख्याल अपने जहन में बैठा लेता है और उसी पर वो टिक जाता है। मियाँ बीवी के दरमियान जब बदगुमानी होती है तो रिश्तों में दरारें आती हैं, धीरे धीरे तलखियां पैदा होती हैं, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, और यहाँ तक कि नतीजा पहुँचता है दोनों के दरमियान जुदाई हो जाती है। कभी बीवी शौहर से खुला ले लेती है, कभी शौहर बीवी को तलाक दे देता है। तो बदगुमानियों से अपने आप को बचाएं। इसी तरीके से एक दोस्त, दो लोगों के दरमियान अच्छी दोस्ती है, दोनों उठते बैठते हैं, खाते पीते हैं, अब लोग दूसरे को देख करके तकलीफ़ होती है, ये दोनों के दरमियान क्यों इतनी दोस्ती है, ये दोनों क्यों साथ में उठते बैठते हैं, ये दोनों क्यों आपस में मिलजुल कर रहते हैं, कुछ तो बात है, ये दोनों में दोस्तियां बहुत बढ़ रही हैं। तो इंसान क्या करता है, बदगुमानी करने, उसके ताल्लुकात हैं, हमें क्या लेना देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, मिन हुस्न इस्लामिल मरए तर्कुहु मा ला यानी। एक अच्छे मुसलमान की पहचान ये है कि वो लायानी बातों को छोड़ दे। अगर किसी से दोस्ती है तो हमें क्या लेना देना है। हमें भी चाहिए कि लोगों से अच्छी दोस्तियाँ रखें, लोगों से अच्छे ताल्लुकात रखें। हम तो किसी से ताल्लुकात रख नहीं पाते हैं, और दूसरों के अच्छे ताल्लुकात को देख करके हमारे दिल में मुख्तलिफ तरह के ख्यालात होते हैं। इसी तरीके से बदगुमानी की एक शक्ल ये भी है कि आपका किसी से इख्तलाफ हो गया, आपसे किसी की अनबन हो गई, मामला आपका है, आपके और उसके दरमियान इख्तलाफ हो गया है। अब आपकी सोच ये है कि जिससे आप इख्तलाफ करते हैं उससे कोई भी ना मिले, ऐसा नहीं होता है। इख्तलाफ आपका है, मामला आपका है, दुश्मनी आपसे है, लेकिन दूसरे लोगों से उसको क्या लेना देना। अब आप किसी आदमी को देखते हैं कि ऐसे आदमी से बात कर रहा है जिसको आप पसंद नहीं करते हैं, तो वो आदमी जो उससे बात करता है उससे भी आप बदगुमान हो जाते हैं, कहते फलां आदमी से मिल रहा है। फिर इख्तलाफ आपका हो सकता है, सबका तो नहीं हो सकता है। इसलिए आपके दुश्मन से अगर कोई मिलता है तो आप उसके बारे में अच्छा गुमान रखें। इसी तरीके से आपका जिससे इख्तलाफ है, अगर कोई आदमी उससे बात कर रहा है, गुफ्तगू कर रहा है, तो बदगुमानी की एक शक्ल ये होती है कि हर गुफ्तगू को ये शख्स अपने खिलाफ समझता है। हो ना हो मेरे खिलाफ कोई प्लान हो रहा होगा, हो ना हो मेरे ताल्लुक से कोई बात हो रही, ये गलत है। इसी को कहा गया है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न, ऐ लोगों ज़्यादा गुमान करने से बचो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इय्याकुम वज़्ज़न फ़इन्नज़्ज़न अकज़बुल हदीस। लोगों ज़्यादा गुमान करने से बचो, इसलिए कि बदगुमानी क्या है, सबसे बड़ा झूठ है। आदमी बदगुमान हो जाता है किसी के माल और दौलत को देख करके, किसी की दोस्ती को देख करके, किसी की मोहब्बत को देख करके, किसी के आपस में उठने बैठने को देख करके, किसी की तरक्की को देख करके। ये चीज़ें सही नहीं हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इससे मना किया। हमें चाहिए कि अपने आप को हम बदगुमानी से बचाएँ। अल्लाह हम सबको बदगुमानियों से महफूज रखे।
इसी तरीके से सातवीं चीज़, सातवां अमल जिससे हमको बचना ज़रूरी है, जासूसी है, बदगुमानी। ये बहुत सी बुराइयों की जड़ है। जब आदमी किसी को नापसंद करने लगता है, किसी के बारे में बदगुमान हो जाता है, तो उसके साथ कई बुराइयां होती हैं। अब उसके खुफिया मसाइल को पता लगाने की कोशिश करता है, अब उसकी जासूसी करता है, या तो खुद करता है या तो लोगों को छोड़ता है जासूसी करने के लिए। जासूसी करता है या करवाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसी आयत में फरमाया, वला तजस्सु, और तुम जासूसी न करो। गीबत के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने बदगुमानी के बाद जासूसी का जिक्र किया। मालूम यह हुआ कि जासूसी आदमी कब करता है, जब किसी के बारे में बुरा ख्याल उसके दिमाग में बैठ जाता है। हमने किसी के बारे में बुरा सोच लिया, तो अब हम कोशिश करते हैं कि उसकी कमजोरियों को पता लगाएं, उसको बदनाम करें, उसको जलील करें, उसको कमज़ोर करें। इसको क्या कहते हैं? जासूसी। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वला तजस्सु वला यगतब बअदुकुम बअदा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीह मैतन फकरहतुमूह वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि तुम जासूसी न करो, तुम में से बाज की गीबत न करे। क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करता है कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? यकीनन कोई पसंद नहीं करेगा। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरते रहो। इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम, बेशक अल्लाह तबारक व तआला तौबा को कबूल करने वाला है, रहम करने वाला है। ये आयत सूरह हुजरात की है, यानी पहली जो आयत पढ़ी गई ये दोनों एक ही आयत है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أن يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله التواب الرحيم। ये पूरी आयत सूरह हुजरात की आयत नंबर 12 है। मैं ये कहता हूँ कि आप इस आयत को पढ़ें, हर कोई इस आयत को पढ़े। सूरह हुजरात आयत नंबर 12, मर्द हजरात भी पढ़ें, औरतें भी पढ़ें। अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें हालात की संगीनी को बयान किया। किसी के बारे में बदगुमानी न करें, किसी की जासूसी न करें। जासूसी ये आज आम बात हो गई है। कोई आदमी, दो आदमी बात कर रहे हैं, तीसरा आदमी कान लगा के खड़ा रहता है, ये क्या बात कर रहे हैं, तुझे क्या ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है दूसरों की बात सुनने की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो आदमी जब आपस में बात कर रहे हों, तीसरे को वहाँ नहीं जाना चाहिए, और अगर जाता है तो इजाज़त लेनी चाहिए। कई दफ़ा ऐसा देखा गया कि कोई आदमी अपना कोई पर्सनल मसला, अपना कोई, अपनी कोई खुफिया बात, उसके घरेलू मामलात हो सकते हैं, उस पर डिस्कस कर रहा है, तीसरा आदमी आके टपक जाता है, तीसरा आदमी उसकी बात को सुनने लगता है। हमारे घर के मामलात किसी को मालूम हो क्या हमें अच्छा लगेगा? आपके घर के मामलात किसी को मालूम हो क्या आपको अच्छा लगेगा? ये चीज़ें अच्छी बात नहीं हैं। दो आदमी अगर आपस में बात कर रहे हैं तो तीसरे को वहाँ से हट जाना चाहिए, और अगर वहाँ नहीं है तो नहीं जाना चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोग दो लोगों की बातें सुनने के लिए कान लगाए रहते हैं, इसको जासूसी कहते हैं। जासूसी की मुख्तलिफ शक्लें हैं। आज के दौर में जासूसी की एक शक्ल ये है कि किसी के खुफिया डॉक्यूमेंट्स को चोरी कर लेना। आज मुख्तलिफ वेबसाइट बनाए जाते हैं, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट तैयार किए जाते हैं, आदमी की प्राइवेसी रहती है, आदमी का अपना मामला रहता है, लेकिन बहुत सारे लोग उनके प्रोजेक्ट को, उनके बनाए हुए उस खुफिया वेबसाइट को या उससे कुछ बातों को चोरी कर लेते हैं, निकाल लेते हैं। ये गलत है, ये जासूसी इस्लाम में जायज़ नहीं है। जब गीबत होती है, जब बदगुमानी होती है, तब इंसान दूसरे नंबर पे क्या करता है? जासूसी करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीज़ों पर सख्ती से मना किया, और ऐसा कोई मौका उम्मत को नहीं दिया जिससे लोग बदगुमान हो सकें। आपने बदगुमानी की भी नहीं, आपने बदगुमानी का मौका भी नहीं दिया। वो मशहूर हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार एतकाफ़ में बैठे हुए थे, आपकी एक बीवी हजरत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपसे मिलने के लिए आई, आपने उनको मस्जिद के दरवाजे तक छोड़ा, मस्जिद के दरवाजे पर अपनी बीवी को अभी भेज रहे हैं, आप यहाँ देखते हैं कि सामने गली में दो सहाबी खड़े हुए हैं, और उन दोनों सहाबा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी बीवी के साथ देख लिया। रात का मामला है,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दो सहाबी को बुलाया और कहा ये मेरी बीवी सफ़िया हैं जो मुझसे मिलने आई थी और मैंने इनको भेजने के लिए यहाँ पर यानी मस्जिद के दरवाजे पर मैं आया हूँ। सहाबे किराम ने कहा ऐ अल्लाह के रसूल, हम आपके बारे में बदगुमानी नहीं कर सकते हैं। ज़रा सोचिए, सहाबे किराम हैं, मदीना की सरजमीन है, मस्जिद नबवी का गेट है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बदगुमानी करना हो सकता है क्या? लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदगुमानी के तमाम दरवाज़ों को बंद कर दिया और आपने फरमाया नहीं, शैतान इंसान के रगों में खून की तरह दौड़ता है, शैतान तुम्हारे हमारे ताल्लुक से बदनाम कर सकता है, बदगुमानी पैदा कर सकता है। कौन औरत थी अल्लाह के रसूल से मिलने आई? मेरे भाइयों, इसलिए ना बदगुमानी करें ना बदगुमानी करने का मौका दें। ऐसी जगहों पर जाने से परहेज करें जहां पर जाने से आपकी शख्सियत मजरूह होती हो, जहां पर जाने से आपके ऊपर रीमार्क आता हो, ऐसी जगहों पर जाने से परहेज करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीज़ों से मना किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जासूसी करने से मना किया, वला तजस्सुसु, और तुम जासूसी मत करो। किसी के पीठ पीछे उसके मामलात को पता लगाना, ये कहाँ उठता है, कहाँ बैठता है, किससे मिलता है, इसके ताल्लुकात किससे किससे हैं, आज ये इतना ज़्यादा तरक्की कैसे कर रहा है, आज इसको इतनी ज़्यादा इज्जत कैसे मिल रही है, ये सब बातें पता लगाना ये गलत है, ये गलत है। आदमी का अपना मामला है, किसी से कितने ताल्लुकात हैं और किससे किस तरह के ताल्लुकात हैं, ये उसका अपना मामला है। इसलिए इन तमाम चीज़ों से परहेज करना चाहिए। इसी तरीके से गीबत, जब इंसान के अंदर बदगुमानी होती है तो जासूसी करता है, और जासूसी करने के बाद जब किसी की कोई कमज़ोरी उसको हाथ लग जाती है तो वो लोगों में बयान करता है। देखिए, एक बदगुमानी ने कितने बुराइयों को जन्म दिया। आदमी पहले बदगुमान हुआ, फिर खुफिया बातों को पता लगाया, फिर जब कोई बात मिल गई तो लोगों के अंदर उसको बयान किया। इसको क्या कहते हैं? गीबत कहते हैं। वला यगतब बअदुकुम बअदा, तुम में से बाज की गीबत न करे। अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीहि मैतन फकरहतुमु, क्या तुम इस बात को पसंद करते हो कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाओ? फकरहतुमु, तुम जरूर ना पसंद करोगे। वत्तकुल्लाहा इन्नल्लाहा तव्वाबुर रहीम, अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह तबारक व तआला तौबा को कबूल करने वाला है, रहम करने वाला है। तो खुफिया बातों को पता लगाना, फिर उसके बाद लोगों में बयान करना, गीबत। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलियकुल खैरन अव लियस्मुत, तुम में से जो शख्स अल्लाह पर ईमान रखता है, यौम आखरत पर ईमान रखता है, फल यकुल खैरन, तो उसको चाहिए कि दुरुस्त बात कहे, औल यस्मुत, या खामोश रहे। ज़ुबान खुले तो अच्छी बात करें, वरना खामोश रहें। गीबत, चुगली, दूसरों की बुराई, ये अच्छी बात नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बार आप मेराज में जब गए थे तो आपने देखा कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनके नाखून तांबे के हैं, तांबे के नाखून हैं और बड़े बड़े हैं, उन तांबे के नाखून से वो अपने चेहरों के नोच रहे हैं। ये चेहरा जो अल्लाह तबारक व तआला ने हसीन और ख़ूबसूरत बनाया है, अपने चेहरे को इंसान हसीन और ख़ूबसूरत बनाए रखने के लिए कितनी मेहनत करता है, कितना धोता है, कितनी किस्म के चीज़ों को इस्तेमाल करता है कि उसका चेहरा दाग धब्बा से पाक हो। अगर कोई फोड़ा फुंसी निकल गया तो उसका फौरी तौर पर इलाज करवाता है, अगर कोई दाग लग गया तो वो दाग ख़त्म करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के ऑइंटमेंट लगाता है। क्यों? इसलिए कि चेहरा ख़ूबसूरत होना चाहिए। लेकिन प्यारे नबी ने देखा कि कुछ लोग ऐसे हैं जो लोहे के तांबे के नाखून से अपने चेहरे को नोच रहे हैं और अपने सीने को नोच रहे हैं। नबी ने अपने साथियों से पूछा, हज़रत इब्रील से, ये कौन लोग हैं, इनको ऐसी सज़ा मिल रही है, ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं? तो हज़रत इब्रील ने कहा, अल्लाह के रसूल, ये वो लोग हैं जो अपने भाइयों की गीबत करते हैं, ये वो लोग हैं जो अपने भाइयों की गीबत करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, गीबत क्या है? तो आपने फरमाया, तुम्हारे भाई का जिक्र उसके पीठ के पीछे इस अंदाज में करना कि अगर उसको मालूम हो जाए तो तकलीफ़ हो,
उसके सामने अगर वो बात आ जाए तो तकलीफ हो, ऐसा जिक्र करना। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल अगर हमारे भाई के अंदर वो बात मौजूद है तो? हमारे नबी ने फरमाया तभी तो गीबत है। कौन है जो कमजोरियों से पाक है? क्या हमारे अंदर कमजोरी नहीं है? क्या आपके अंदर कमजोरी नहीं है? एक इंसान की कमजोरी को दूसरों के सामने बयान करना उसकी आत्म मौजूदगी में ये गीबत है। सहाबा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल अगर उसके अंदर ये चीज मौजूद है? आपने फरमाया मौजूद है तभी तो गीबत है, अगर वो चीज उसके अंदर मौजूद नहीं है फिर भी बयान किया तो ये तोहमत है। तो गीबत से बढ़कर तोहमत है। जब इंसान गीबत करता है तो उसमें जरा एक कदम और आगे बढ़ता है, तोहमत भी लगाता है, बहुत सारी बातों में हद से आगे निकल जाता है, जिसको गुलू कहते हैं। जब कोई इंसान किसी से दुश्मनी करता है तो हदों को पार कर देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए फरमाया कि गीबत न करो, तुम्हारे भाई का उसके पीठ के पीछे इस हाल में, इस बात में, इस अंदाज में जिक्र करना कि उसको तकलीफ हो। सही मुस्लिम की हदीस है। आपने फरमाया इन्ना दिमाअकुम व अमवालकुम व आराज़ुकुम हरामुन अलैकुम का हुर्मत यौमिकुम हाजा फी बलदिकुम हाजा फी शहरिकुम हाजा। सही बुखारी की हदीस है। बेशक तुम्हारा खून, इन्ना दिमाअकुम तुम्हारा खून, व अमवालकुम और तुम्हारा माल, व आराज़ुकुम और तुम्हारी इज्जत, हरामुन अलैकुम तुम्हारे ऊपर हराम है। कैसे? का हुर्मत यौमिकुम हाजा, जैसा आज का दिन हराम है यानी यौम अरफा, फी बलादिकुम हाजा इस शहर के अंदर यानी मक्का मुकर्रमा जिस तरह हुर्मत वाला है, फी शहरिकुम हाजा जैसा कि ये महीना हुर्मत वाला है यानी ज़िलहिज्जा का महीना, ज़िलहिज्जा का महीना हुर्मत वाला है, मक्का मुकर्रमा हुर्मत वाला शहर है, यौम अरफा हुर्मत वाला दिन है। अल्लाह के नबी ने फरमाया जिस तरीके से यौम अरफा, मक्का मुकर्रमा और इसी तरीके से ज़िलहिज्जा ये हुर्मत के महीने, हुर्मत का दिन, हुर्मत के हुर्मत का शहर है, इसी तरीके से तुम्हारा एक दूसरे के ऊपर खून करना, एक दूसरे का माल हजब करना, एक दूसरे की इज्जत के साथ खिलवाड़ करना। मेरे भाइयों, आज लोग माल में और जान में थोड़ा एहतियात करते हैं, लेकिन किसी को बदनाम करना, किसी की इज्जत का खिलवाड़ करना, और वो भी किसी ऐसे शख्स के बारे में जो नाम वाला हो। आम आदमी को कोई भी बदनाम नहीं करता है, आम आदमियों की गीबत कोई नहीं करता है। किसको करता है? बड़े की गीबत करता है जो नामवर है। हमारे उस्ताद बताया करते थे कि आदमी अपनी मेहनत से, अपनी कोशिश से, अपनी तगोदव से, अपनी दौड़ धूप से आगे बढ़ता है, लेकिन जो आदमी उसका मुकाबला नहीं कर पाता है उसकी मुखालिफत करके उसके मद्दे मुकाबले में आता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कितनी इज्जत दी, व रफ़अ लका ज़िक्रा, अल्लाह ताला ने फरमाया हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद कर दिया। वो मक्का का यतीम जिसको दुनिया लोग कोई अहमियत नहीं देते थे, अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरी नबी बनाया, सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन बनाया। तो बहुत सारे लोग जो थे उस जमाने में जल भुन उठे, अबू जहल, अबू लहब जल भुन उठे, उकबा बिन वईद, ये लोग ऐसे थे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी करते थे, तो मुकाबला तो नहीं कर सके, इसलिए क्या कर लिए? मुखालिफत करने लगे। जब कोई आदमी तरक्की करता है और उसका कोई मुकाबला नहीं कर पाता है तो उससे दुश्मनी करते हुए उसको बदनाम करता है, उसके ताल्लुक से ऐसी बातें करता है जिसकी कोई हकीकत नहीं होती है। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको शरीयत में गीबत कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने गीबत से मना किया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक तुम्हारा खून, तुम्हारा माल, तुम्हारी इज्जत व आबरू तुम्हारे ऊपर हराम है, जैसे कि आज का दिन हराम है, ये शहर हराम है, ये महीना और ये शहर हराम है। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती बीवी हैं। एक दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हजरत सफ़िया का जिक्र हुआ। हजरत सफ़िया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं, ज़रा पस्ताकत थी, छोटे कद्दोकामत की थी। अल्लाह ताला ने लोगों को मुख्तलिफ तरह से बनाया, कोई लंबा है, कोई छोटा है, कोई मोटा है, कोई दुबला है, कोई काला है, कोई गोरा, यह अल्लाह की तख्लीक है।
अगर अल्लाह ने किसी को काला किया है तो हम उसको गोरा कर सकते हैं, किसी को अल्लाह ने गोरा बनाया है तो हम उसको काला कर सकते हैं। ये अल्लाह की तख्लीक है भाई। अल्लाह ने किसी को काला, किसी को गोरा, किसी को लंबा, किसी को छोटा, किसी को मोटा, किसी को दुबला बनाया, ये अल्लाह की मर्जी है। लेकिन किसी के इन मामलात को लेकर के जिसमें इंसान का अपना अख्तियार नहीं है, तनकीद करना या अल्लाह की ज़ात पर तनकीद करना है, किसी काले को आपने उसकी उसके कालेपन का मजाक उड़ाया तो आपने उसका मजाक नहीं उड़ाया, किसका मजाक उड़ाया? अल्लाह का मजाक उड़ाया। कभी आपने गौर किया? किसी लंगड़े को अल्लाह तबारक व तआला ने पैर से माजूर कर दिया, एक तो पहले से वो माजूर है और फिर आप उसको मजाक उड़ा रहे हैं, तो आपने उसका मजाक नहीं उड़ाया, किसका? अल्लाह का मजाक उड़ाया। कोई आदमी अंधा है, कोई लंगड़ा है, कोई लूला है, कोई काला है, हमें चाहिए कि हम अल्लाह की इस तख्लीक पर उसके साथ हमदर्दी करें, उसके साथ अच्छे सलूक से पेश आएं, बजाय इसके कि उसके साथ हमदर्दी करें, उसके साथ अच्छे मामलात करें और हम उसका मजाक उड़ाएं। कितनी बड़ी बात है, ये अल्लाह को नापसंद है। हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं, थोड़ा पस्ता कद थी, छोटे कद की थी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने एक बार कह दिया, क्या आप सफ़िया की बात करते हैं, छोटी हैं, नाटी हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन कहा, अरे आयशा, आज तुमने अपनी ज़ुबान से ऐसा जुमला निकाला है कि अगर तुम्हारे इस अल्फाज को समंदर के पानी में डाल दिया जाए तो उसका रंग बदल जाएगा, उसका मिजाज बदल जाएगा। मेरे भाइयों, सुबह शाम हम कितने लोगों का मजाक उड़ाते हैं, सुबह शाम हम कितने लोगों की हिम्मतें करते हैं। एक बात ये भी मालूम हुई कि कोई इंसान कितना भी बड़ा क्यों ना हो, उससे गलतियां हो जाती हैं। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा तमाम मोमिनों की माँ हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती बीवी हैं, लेकिन फिर भी उनसे गलती हो गई। हम अपनी बीवियों से मोहब्बत करते हैं, करनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वजअलना बैनकुम मुवद्दतन व रहमा, हमने तुम्हारे दरमियान मुवद्दत और रहमत पैदा कर दी, होना चाहिए। लेकिन बीवी से इतनी मोहब्बत हो कि उसकी तमाम कमज़ोरियों को हम बर्दाश्त करें, उसकी तमाम गलतियों को बर्दाश्त करें, ऐसा नहीं होना चाहिए। आज बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बीवी की मोहब्बत में वो कुछ भी करे बर्दाश्त कर लेते हैं। नहीं, गलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा से पूरी मोहब्बत के बावजूद, आप इंतहाई मोहब्बत के बावजूद हजरत आयशा को आपने डांटा और कहा, आयशा तुमने ऐसी बात कही है, अगर तुम्हारी इस बात को समंदर में डाल दिया जाए तो उसका पानी बदल जाएगा। बीवियों को डांटना चाहिए। दुनिया की मोहब्बत कहीं आखिरत से हमको गाफिल न कर दे। आज बहुत सारे नौजवान अपनी बीवियों से मोहब्बत करते हैं, उसकी हर अच्छी बुरी बात को तस्लीम करते हैं। गलत बात पर टोकना जरूरी है। आपका बेटा हो, आपकी बीवी हो, आपका बाप हो, आपकी माँ हो, टोकने का अंदाज सही होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से कहा कि ऐ आयशा, तुमने ऐसी बात कही है, अगर तुम्हारी बात को समंदर में डाल दिया जाए तो उसका उसका मिजाज बदल जाएगा, उसकी उसका रंग बदल जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई शख्स किसी की गीबत करता है तो हमें चाहिए कि उसका डिफेंस करें। ये एक ऐसा गुनाह है, करने वाले को भी गुनाह मिलता है, सुनने वाले को भी गुनाह मिलता है। अगर आपके सामने कोई किसी की बुराई कर रहा है, गीबत कर रहा है, और आपने उसको टोक दिया, कहा नहीं भाई आप मेरे सामने किसी की बुराई ना करें, फिर दोबारा वो आपके सामने किसी की गीबत नहीं करेगा। सामने वाला करता है क्यों? हम सुनते हैं। अगर हम सुने ना तो सामने वाला गीबत करना बंद कर देगा। हमें चाहिए कि अपने भाई का डिफेंस करें। या आप अगर ऐसी मजलिस में हैं जहां उसकी गीबत की जाती है, उसके बुराइयों के तस्करे, उसके गुनाहों के तस्करे, उसकी कमज़ोरियों के तस्करे होते हैं, होने के बाद फिर आप उसकी नेकियों का जिक्र करें। कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जो सिर्फ गलतियाँ करता है, उसके गुनाह भी होते हैं, लेकिन गलतियाँ नेकियों पर गालिब आ जाती हैं, गलतियाँ नेकियों पर गालिब आ जाती हैं। एक इंसान 100 नेकियाँ करता है लेकिन 2-4 गलतियाँ कर देता है, उन गलतियों की वजह से वो बदनाम हो जाता है। हज़रत काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़िया बहुत मशहूर है।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک میں جب گئے حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ شریک نہیں ہو سکے تھے, ان کی اپنی کمزوریاں تھیں. بعد میں انہوں نے بتایا کہ میں سوچتا تھا بعد میں چلا جاؤں گا, میرے پاس سواریاں زیادہ ہیں اور میں سوچا آج چلا جاؤں گا کل چلا جاؤں گا. ایسا کرتے کرتے لوگ نکل گئے, میں جا نہیں سکا. تبوک میں پہنچ گئے اور اس کے بعد واپس بھی آ گئے, میں جا نہیں سکا, میری اپنی کمزوری تھی. کس نے کہا؟ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. اس وقت مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ تھی اور کافی تعداد میں مسلمان شریک ہوئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں کسی کو یاد نہیں کیے, لیکن جب تبوک کے مقام پر پہنچ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد آیا کہ کعب بن مالک نہیں دکھائی دے رہے ہیں. آپ نے پوچھ لیا, کہا اینا کعب بن مالک, کعب بن مالک کہاں ہے, دکھائی نہیں دے رہے ہیں. فوراً ایک شخص کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہاں اب آئیں گے کعب بن مالک, کعب بن مالک اب کہاں آئیں گے, ان کے گالوں میں سرخیاں آ چکی ہیں اور وہ اپنے دونوں بازوؤں کو دیکھتے رہتے ہیں, یعنی اب وہ خوشحال ہو گئے ہیں, اب وہ مالدار ہو گئے ہیں, اب وہ ان کڑکڑاکے کی دھوپ میں نہیں آئیں گے. میرے بھائیوں, ایک صحابی کے تعلق سے اس طرح کا جملہ کہنا, ایک صحابی کے تعلق سے اس طرح کا جملہ کہنا, بدگمانی کرنا, غیبت کرنا, یہ بالکل ناپسند تھا. فوراً ایک صحابی کھڑے ہوئے اور کہا تم نے جھوٹ بولا ہے, تم نے جھوٹ بولا ہے, اللہ کی قسم کعب ابن مالک ایسے آدمی نہیں ہیں. ہوں گی کمزوریاں, انسان کی کمزوریاں ہوتی ہیں, لیکن جس انداز میں تم نے کعب بن مالک کی برائی بیان کی ہے یہ غلط ہے. میرے بھائیوں, جرات پیدا کرو, جرات پیدا کرو, گونگے مت بنو. اس لیے کہ جب انسانوں کی برائیاں بیان کی جاتی ہیں اور اس کو ذلیل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, ہم سنتے ہیں, ہماری اپنی کمزوریاں ہیں, اسی وقت اگر ٹوک دیں, اگر بول دیں جس طریقے سے ہم نے ایک اپنے بھائی کے عدم موجودگی میں اس کے پیٹھ کے پیچھے اس کی عزت کا ڈیفنس کیا ہے, اللہ تبارک و تعالی ہمارے پیچھے لوگوں کو کھڑا کرے گا. جب ہمارے خلاف کوئی تحریک چلائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی کچھ لوگوں کو کھڑا کر کے ہماری دفاع کے لیے ضرور کھڑا کرے گا. میرے بھائیوں, حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے جب اس نے کہا تو فوراً ایک صحابی نے کہا کذبت, تم نے جھوٹ کہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے, حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول, پیچھے رہنے کی کوئی شرعی عذر نہیں ہے, بس میری اپنی کمزوریاں تھیں, میری اپنی کمزوریاں تھیں, میں نہیں آ سکا. سوچتا رہا آ جاؤں گا کل جاؤں گا, آج جاؤں گا کل جاؤں گا, اسی میں پورا دن نکل گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سزا دی, کہا جاؤ تم سے کوئی بات نہیں کرے گا اور اس وقت کا انتظار کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کوئی آیت اتار دے. کعب ابن مالک کا واقعہ صحیح بخاری میں کئی صفحات پر ہے, پورا واقعہ میں ذکر نہیں کر سکتا ہوں, وقت زیادہ لگے گا. میرے بھائیوں, بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ایک انسان کی برائی کی جاتی ہے, ہم سنتے ہیں, ہم سنتے ہیں, ہمیں چاہیے کہ لوگوں کو ٹوکیں. ہر انسان کے اندر برائیاں ہوتی ہیں, ہاں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کو بیان کیا جا سکتا ہے, جس کا مقصد عام لوگوں میں نہیں, عام لوگوں میں نہیں, خاص لوگوں میں, تاکہ لوگوں کو اس کے شر سے بچایا جا سکے. اس کی کچھ دلیلیں میرے پاس ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس موجود ہیں. جب وہ شخص اجازت مانگ رہا تھا نبی کے سامنے حاضر ہونے کا, آپ کی خدمت میں پیش ہونے کا, تو آپ نے فرمایا اذن, اس کو اجازت دے دو. بئس اخو العشیرہ, یہ اپنے قبیلے کا بہت ہی بدنام آدمی ہے. کس نے کہا؟ ہمارے نبی نے کہا. یہ اپنے قبیلے کا بہت بدنام آدمی ہے, اس کو کوئی پسند نہیں کرتا ہے, لیکن آ رہا ہے, اس کو اجازت دے دو. وہ آدمی آیا آپ کے پاس بیٹھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علان الکلام, آپ نے بڑی نرم گفتگو کی اس سے, بڑی دیر تک گفتگو کی, جس طریقے سے کسی شناسا سے, کسی دوست سے لوگ لمبی لمبی گفتگو کیا کرتے ہیں. پھر جب وہ آدمی واپس گیا, اماں عائشہ نے کہا اللہ کے رسول یہ کیا معاملہ, میرے سمجھ میں نہیں آیا, آپ تو کہہ رہے تھے بیسا اخو العشیرہ, بڑا بدنام آدمی ہے, لیکن آپ نے اس سے اتنی نرم گفتگو کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ,
वो शख्स सबसे बड़ा बदनाम है, बदकिस्मत है, जिसकी बदनामी और बदकलामी की वजह से लोग उससे बात करना बंद कर दें। तो मकसद क्या था? आयशा को आगाह करना ताकि उसके धोखे में ना जाएं। अपने कुछ मसाइल होते हैं, जमाती मसाइल, मिल्ली मसाइल, अपने आर्जी मसाइल, ताकि लोग धोखा ना खा जाएं। ऐसे लोगों की गलतियों को उजागर करना, उससे मुतनब्बा करना, ताकि लोग उसके फंदे में आकर के अपने ईमान और अकीदे का सौदा ना कर लें, आगाह करना ज़रूरी होता है। वो भी ख़ास मजलिसों में, आम मजलिसों में नहीं, खास मजलिसों में, ताकि लोग उसे, एक मिसाल के तौर पर, एक चोर आदमी है, एक धोखाबाज आदमी है, अब अगर आप लोगों को आगाह नहीं करेंगे तो लोग उसको, उस पर एतमाद करेंगे, धोखा खाएंगे, लोगों का माल चला जाएगा। तो इस तरीके से कुछ ख़ास मजलिसों में ख़ास लोगों को आगाह करने में कोई हर्ज नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खातून आई, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं फ़लाँ और फ़लाँ से शादी करना चाहती हूँ। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, नहीं, उन दोनों से तुम शादी मत करो। क्यों? एक आदमी तो है उसके पास कुछ नहीं है, और दूसरा जो है वो औरतों को मारता बहुत है। हमारे नबी ने सही बात बताई। अब आपसे कोई मशवरा कर रहा है, उसके अंदर लाख बुराइयाँ होंगी, लेकिन उस हद तक, उस मशवरे की हद तक आप उसको सही बात बताएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खातून से कहा, नहीं, दोनों से शादी नहीं करोगे, दोनों बराबर नहीं है। क्यों? एक तो कल्लाश है, उसके पास कुछ पैसे नहीं है, और दूसरा वो औरतों को मारता बहुत है, इसलिए दोनों से शादी मत करो। हमारे नबी ने सही बात बताई। तो गीबत इसको नहीं कहते हैं, बल्कि ख़ास लोगों में, कि ख़ास मजलिसों में अगर किसी के ताल्लुक से मुतनब्बा कर दिया जाता, मकसद ये है कि उसके जाल में फंस ना जाएं, तो ये जायज़ और दुरुस्त है। इसी तरीके से गीबत से मिलता जुलता एक लफ्ज़ है चुगली। चुगली किसे कहते हैं? चुगली और गीबत में थोड़ा सा फ़र्क है। गीबत जो होता है ये पीठ पीछे करता है, उसका कुछ मकसद नहीं, सिर्फ बदनाम करना होता है, और चुगली का मकसद होता है दो को लड़ाना। अब हमारी आपकी दोस्ती हो गई है, कोई आदमी बीच में आता है तो हमारे पास आता है तो आपकी बुराइयाँ बयान करता है, अरे उसके ऐसा है, वैसा है, ये है, वो है, आपके पास जाता है तो हमारी बुराई बयान करता है। दोनों को जुदा करना चाहता है, दोनों की दोस्ती में दरारें डालना चाहता, इसको क्या कहते हैं? चुगली। तो गीबत से भी ख़तरनाक क्या है? चुगली है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत नम्मामुन, चुगलखोरी करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। आज बहुत सारे लोग हैं, हमारे पास आए तो हमारी बात, आपके पास गए तो आपके, ये चुगलखोरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको ज़िल वजहैन, दो चेहरे वाला, कयामत के दिन जब ये हाजिर होगा तो इसके पास दो चेहरे होंगे, कायनात के तमाम इंसानों का इज्तिमा होगा, इसके दो चेहरे होंगे, लोग देखते ही समझ जाएंगे कि ये दोगला आदमी था, हमारे पास आता था तो हमारी बात करता था, उसके पास जाता था तो उसकी बात करता था। ये दोगलापन, दो रंगी छोड़ दे, एक रंग हो जा, सरासर मौन हो जा या संग हो जा, ये दो रंगी सही नहीं है। आज बड़ी तादाद है ऐसे लोगों की जो दो चेहरे वाले हैं, दो रंग वाले हैं, हमारे पास आते हैं, हमारी बातें करते हैं, आपके पास जाते हैं, आपकी बातें करते हैं। मेरे भाइयों, ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ने नापसंद किया है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत नम्माम, चुगलखोरी करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा, और कब्र में भी उसको अजाब होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मशहूर हदीस, आप जा रहे थे, दो कब्र वालों के पास से आपका गुजर हुआ, आपने फरमाया, इन दोनों कब्र वालों को अजाब हो रहा है और किसी बड़ी बात पर नहीं हो रहा है, बचना आसान था, बचना आसान था। हमारे नबी ने एक हरी टहनी मंगाई, दोनों को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया, दोनों कब्र पर डाल दिया। कहा हो सकता है अल्लाह ताला ये टहनी सूखने तक इनके अजाब को हल्का कर दे। आपने फरमाया, एक आदमी तो वो था, ला यस्तंजिहु मिनल बौल, जो पेशाब के छींटों से नहीं बचता था। हमारे नौजवान जो पतलून पहन के खड़े होकर पेशाब करते हैं, खड़े होकर पेशाब करना मजबूरी में जायज़ है, लेकिन छींटे आपके ऊपर नहीं आना चाहिए। एक शख्स जिसको कब्र में अजाब हो रहा है, पेशाब के छींटे से नहीं बचता था, और दूसरा वह अमल आखर फयमशी बिन नमीमा, दूसरा जो था वो चुगलखोरी करता था, इधर की बात उधर, उधर की बात इधर, दुनिया में भी बदनामी, कब्र में भी अजाब, आखरत में जन्नत से
महरूम, ऐसे चुगलखोरों को तौबा करनी चाहिए। आखिरी आयत बता करके अपनी बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह के अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नस्समा बेशक कान, वल बसरा और आँखें, वल फुआदा और दिल, कुल्लुन उलाइका काना इंदहू मसऊला, अल्लाह के सामने इन तीनों के बारे में सवाल किया जाएगा। मेरी बात गौर से सुने, बेशक कान, आँखें, दिल, अल्लाह तबारक व ताला के पास इन तीनों से सवाल किया जाएगा। कान से क्या क्या सुना, आँख से क्या क्या देखा, दिल में क्या क्या बसाया। मेरे भाइयों, कानों का सही इस्तेमाल करें, आँखों का सही इस्तेमाल करें। गीबत और चुगनी से सुनने से बेहतर है इंसान बहरा हो जाए, दूसरों की बुराइयां देखने से बेहतर है कि इंसान अंधा हो जाए। मेरे भाइयों, ये दिल जो तमाम जिस्म का आज़ा है, इसकी हिफाजत कीजिए। इसमें बुरी बातें पाल करके अपने दिल को ख़राब करने की कोशिश न करें। ये चंद बातें थीं जिनसे बचना ज़रूरी है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन बातों से बचने की, इज्तनाब करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह हम सबको सच्चा पक्का मुसलमान बनाए, जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे। खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الهدي في كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، وأقيموا الصلاة.